आपने कई बारी अपनी जान पहचान में, फैमिली, ऑफिस में देखा होगा, कई बारी लोग दिन में कहीं भी बैठे-बैठे सो जाते हैं। आपने कई बारी न्यूज़पेपर्स में भी पढ़ा होगा कि किसी ड्राइवर की गाड़ी चलाते हुए नींद लग गई और उसने एक्सीडेंट कर दिया। कई बारी आपने ये भी सुना होगा कि कुछ लोग जिनका वजन ज्यादा था, रात को नींद में सोते हुए सडन कार्डियक अरेस्ट का शिकार हो गए। ये सारे सिम्टम्स एक बीमारी की वजह से हो सकते हैं जिसे स्लीप एपनिया कहते हैं। अगर आपकी जान पहचान या आप खुद रात को तेज खर्राटे लेते हैं और दिन में आपको इस तरीके की कोई भी सिम्टम्स नजर आते हैं, तो आप स्लीप एपनिया से पीड़ित हो सकते हैं। आज ही अपने डॉक्टर से कंसल्ट करके इजी तरीके से अपने घर में स्लीप स्टडी के बारे में सोचें और सीपैप थेरेपी के द्वारा उस बीमारी के इलाज के बारे में सोचें।